बता दें, महाराष्ट्र के हरेगांव और उन्नदीराव गांव में बीती रात से हो रही तूफानी बारिश ने बाढ़ जैसे हालात पैदा कर दिए हैं। लगातार मूसलाधार बारिश से गांव की गलियां और खेत पानी में डूब गए हैं। कई सड़कें जलभराव के कारण बंद हो चुकी हैं और लोगों का आवागमन पूरी तरह से प्रभावित है। किसानों की खड़ी फसलें बरसात की मार से चौपट हो गई। खेतों में इतना पानी भर गया है कि मानो तालाब बन गए हो। इसके साथ ही कई पशुओं के मरने या बह जाने की भी खबरें सामने आ रही है। गाँव के कई घरों में पानी घुस गया है, जिससे लोग बेघर होने की कगार पर है। स्थानीय प्रशासन की टीमें स्थिति पर नजर बनाए हुए हैं, लेकिन राहत और बचाव कार्य अभी बहुत धीमी गति से हो रहा है। ग्रामीणों का कहना है कि यदि बारिश इसी तरह जारी रही तो हालात और गंभीर हो सकते हैं। वहीं स्वास्थ्य विशेषज्ञों ने चेतावनी दी है कि जलभराव से डेंगू और मलेरिया जैसी बीमारियों का खतरा बढ़ सकता है। फिलहाल हरेगांव और उन्नदीरगांव के लोग प्रशासन से त्वरित मदद और किसानों के लिए मुआवजे की उम्मीद कर रहे हैं।